ये निसान टीडा का ECU है। इसका इग्निशियम ड्राइवर का चिप है, वो शॉर्ट है। इसमें इग्निशियम कॉइल नंबर 2 काम नहीं कर रहा है। ये इस चिप का नंबर है D16861GS। D16861GS। ये इग्निशियम कॉइल का जो ड्राइवर चिप है, इसका नंबर है। अभी हम इसको चेंज करेंगे, यूज़ कंप्यूटर से निकाल के इसमें फिक्स करेंगे। एक यूज़ कंप्यूटर हमारे पास है, उससे निकाल के इसमें फिक्स करेंगे। कस्टमर ने लिखा आया, बोलता है इग्निशियम कॉइल नंबर 2 में फॉल्ट है, वो काम नहीं कर रहा है। तो इसके लिए आपको चाहिए हीट गन, मैग्नीफाई ग्लास भी चाहिए। मैग्नीफाई ग्लास क्योंकि इसमें बहुत छोटे छोटे पैर होते हैं, इसके बगैर मुमकिन नहीं है, मैग्नीफाई ग्लास के बगैर। अभी हम आपको दिखाएंगे इसको चेंज करके, इसको कैसा चेंज किया जाता है। ओके, अभी हीट गन को 180 डिग्री पे रख के 180 डिग्री पे रख के एयर को चालू करके 180 डिग्री 3 मिनट तक इसको गर्म करके चिप को निकालेंगे। अभी इसको निकाल लिया। ये छोटा सा चिप है। अभी दूसरे यूज़ कंप्यूटर से खोल के इसमें फिक्स करेंगे। इसको थोड़ा साफ करने के बाद इसको फिर गर्म करके इसका चिप निकालेंगे।
अब इसका निकाल दिया। ओ शॉट हीट गन में थोड़ा शॉटिंग है। अब इसका चिप इसमें फिक्स करेंगे। हमारा हीट गन भी शॉट है। ये बहुत आसानी से फिक्स होता है, लेकिन हीट गन के बगैर ये नामुमकिन है। और ये मैग्नीफाई ग्लास इसमें चेक करेंगे। ये देखो, ये चिप मैंने चेंज किया। ये चिप का नंबर है, ये चिप है। वीडियो देखने का शुक्रिया।